अस्सलाम वालेकुम। आज मैं कस्टमर के घर आया हुआ था और इन्होंने मेरे से 2 विज़ कलर कैमरास लगवाई हैं अपने आउटडोर में। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। एक बैक साइड पे लगाया हुआ है और एक दूसरी साइड पे लगाया हुआ है। क्रॉस में कैमरास लगाए हुए हैं और इन्होंने 2 कैमरास मेरे से इंस्टॉल करवाए हैं। अभी मैं आपको इनका रिज़ल्ट भी दिखाता हूँ और बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट है। इसके अंदर डुअल माइक ऑप्शन होती है, IP67 पे वर्क करता है। इस इंस्टॉलेशन हमें अवेलेबल होता है। आइए मैं अभी आपको इनका रिज़ल्ट दिखाऊँ। और अल्हम्दुलिल्लाह ये 3 कैमरास हैं इंस्टॉल किए हैं। ये ब्लैक एंड वाइट में है और 2 विज़ कलर में लगाए हुए हैं। ये विज़ कलर 2 मेगापिक्सल एनालॉग कैमरे का रिज़ल्ट है। और इसके दूसरे अपोजिट साइड पे दिखाता हूँ। बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट है। दावा की वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।